So very warm welcome and good evening to everyone present with us here today. So these little moments that we share today always portray a remembrance that we have here with all of you present with us here today. So for today, we are having a session on mindful living in association with Art of Living today. What we speak about mindfulness? We say mindfulness is about waking up to life and what it means to be fully human. For us, living mindfully is about five things: presence, awareness, appreciation, reflection, and definitely action. The practice of mindfulness is marked by openness and curiosity towards your experience. Mindfulness meditation develops awareness and compassion, which are essentially to living skillfully. Compassionate attention develops many qualities and abilities such as focus, clarity, insight, love, compassion, and definitely joy. So over here, we have Priyanka Kumar with us, who will be taking us through the idea of mindful living and explaining us how to live life at the fullest. A brief about Priyanka Kumar. Priyanka Kumar is a young and dynamic trainer with over 2,000 hours of training experience in India. In the past, she was working with BlackRock in the asset management profile. And currently, she is a corporate trainer with the Art of Living. She has been teaching meditation workshops in some of the top educational institutes, corporate houses, and even government enterprises. So without further delay, I would like to hand over the stage to Priyanka Kumar. And once again, thank you, Priyanka, for joining us today. It's indeed a privilege for us. Thank you so much, Sanjana ji. Bahut bahut dhanyavad. And thank you so much for those lovely words. And So Sanjana, just to start, यहाँ पे हम सब देख पाएंगे एक दूसरे को या फिर yes I'm just in a minute you will be able to see everyone. Great. तो I think आवाज तो आ रही है ना, clear है सबको? Yes, great. Yeah, so कैसे हैं सब? How is everyone? Are you doing good? हाँ, अच्छा है. हाँ तो भाई thumbs up दिखा दीजिए अगर अच्छा है, सब मस्त है तो. And if you can all put on your videos, वो भी बहुत अच्छा लगेगा हमें. हम आपको देख भी सकेंगे, आपके प्यारी मुस्कानों को. सबका एक मिनट वेट कर लेते हैं आने का. हाँ सविता जी, आई थिंक एड करेंगे आपको अभी. संजना जी सबको एड कर रही है अभी. सो मैं देख पा रही हूँ रंजना जी को. नमस्कार विजय जी, मंडिलवार जी, एससी पुरी अंकल, आशा जी, कीर्ति जी, किरण जी, सरोज जी भी आ गए. अरे वाह क्या बात है. किरण जी, संध्या जी, आसना जी, सो नाइस टू सी एवरीवन. वंडरफुल वंडरफुल ग्रेट. सो नमस्कार, मेरा नाम प्रियंका है. एंड रियली इट्स सच अ प्लेजर एंड ऑनर कि आज आपके सामने बैठ के हम सब एक दूसरे से थोड़ी बातचीत कर पाएंगे और थोड़ा सुन पाएंगे एक दूसरे को और कैसे और थोड़ा बेहतर हम जीवन जी सकते हैं, है ना. सो मैं एक ट्रेनर हूँ आर्ट ऑफ लिविंग फाउंडेशन में और गुरुदेव श्री श्री रविशंकर जी के सानिध्य में आता है. एंड आई एम श्योर यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट इट, बट रियली मतलब मुझे ऐसा लगता है कि you know, at this age, I feel so relevant, young, and bright. You know, to be able to, and of course, मेरे साथ I'm sure all young at heart people है ना, सब मेरे साथ रहने वाले ना एक घंटा. देखो मैं आपको बोर नहीं करना चाहती हूँ, हाँ कैसे भी तो एक दूसरे के साथ थोड़ा चर्चा भी करेंगे, बातचीत करते हैं, देखते क्या निकल के आता है निष्कर्ष. What do you say? Good idea ना. हाय सविता जी, बहुत अच्छे. तो आज हम लोग थोड़ा सा देखिए अपने बारे में जानने वाले है ना. देखो एक तरफ एक ऑप्शन है कि मैं यहाँ पे बैठे बैठे आपको बहुत सुंदर सा एक लेक्चर देखे जाऊं, ठीक है, और आप बोलो कि अरे वाह क्या बोलती है प्रियंका जी, तो मजा आ गया,
है ना, आप यहाँ से जाओगे ऑनलाइन सेशन से बाहर, और बाहर आपको पूछेंगे क्या था आर्ट ऑफ लिविंग के सेशन में, तो बोले यार बहुत बढ़िया था, जो भी था बहुत बढ़िया था, मुझे था क्या पर, तो बोले ये तो हमें याद नहीं है भाई. हाँ बट अच्छा जरूर लगेगा, बट आप समझ रहे ना, निष्कर्ष कुछ नहीं निकल के आएगा, देर विल बी नो कंक्लूजन एज सच. या एंड सेकेंड ऑप्शन क्या है, कि हम कुछ बोले और आप भी कुछ बताएं अपने बारे में. या एंड देन यू नो वी कैन टॉक अबाउट इट. आप लोग अभी चैट में भी डाल सकते हैं कि आपको सेशन से क्या एक्सपेक्टेशन है. मे बी यू हैव समथिंग इन माइंड एंड यू वुड लाइक टू हियर समथिंग अबाउट, सो आई वुड बी मोर देन हैप्पी टू टॉक अबाउट इट ऑल्सो. हाँ, चैट पे आप मुझे जरूर से डाल सकते हैं. एंड यू नो दैट वेज इट विल बी अ वेरी गुड इंटरैक्टिव सेशन. सो दैट इज इट. या और शुरुआत करने से पहले मैं आपसे दो सवाल पूछना चाहूंगी, बताएं जरा सब. हाँ, चैट पे लिख सकते हो ना आप सब. यस, तो पहला ये है कि भाई हमारे जीवन में ऐसा क्या चीजें हैं जो स्ट्रेस लाती है. व्हाट इज इट दैट कॉजेस स्ट्रेस इन आवर लाइफ, पहला सवाल. दूसरा, व्हाट इज इट दैट यू वांट टू गेन इन योर लाइफ, जीवन में आप क्या पाना चाहते हैं. दो चीजें मैं आपसे जानना चाहती हूँ. रंजना जी सिंह, यू वांट टू लीड अ हैप्पी लाइफ, ओके. और क्या, बाकी सब भी बता सकते हैं. अनम्यूट कर पा रहे हो क्या आप सब, अनम्यूट करके भी बोल सकते हैं चाहे तो, या फिर चैट पे डाल दीजिए. रंजना जी, सरोज जी, आप लोग कुछ बोल रहे हो क्या, म्यूट पे है एक्चुअली. हाँ हाँ, हाँ एक्चुअली दे विल राइट इन द चैट बॉक्स. ओके ओके ओके. हाँ, गुड हेल्थ एंड पीस चाहिए. यस, बिल्कुल. अच्छा स्वास्थ्य चाहिए है, शांति चाहिए मन की. ठीक है, और क्या, अननेसेसरी वरी कॉजेस स्ट्रेस. हाँ, बिना बात की चिंता भी खाई जाती है. ठीक है, जितेन जी बोल रहे हैं कीप माय सराउंडिंग्स हैप्पी, आसपास का वातावरण खुश रख पाए. गेटिंग रिड ऑफ अटैचमेंट्स, ओके. अच्छा और क्या, व्हाट एल्स, हेल्दी एंड पीसफुल लाइफ, पीस इन द फैमिली, घर की शांति बड़ी इंपॉर्टेंट है. और भी हम लोग वेट कर रहे हैं आंसर्स का, सब लोग शेयर कर सकते हैं. हैप्पी एंड पीसफुल लाइफ संध्या जी बोल रहे हैं. सबसे पहला कारण है स्ट्रेस, ओके, ड्यू टू लोनलीनेस, अकेलापन खाया जाता है, उसके वजह से स्ट्रेस हो जाता है. अब मैं जीवन जीना चाहता हूँ, वंदना जी बोल रहे हैं, जो मैं अभी तक नहीं जी सके अभी जीवन. I want to live the life I haven't been able to live all these years. Very nice. अब हम अपने लिए जीना चाहते हैं, है ना? Wealth for good living, health are is primary. हाँ, medical issues है कुछ, okay. बहुत अच्छे. तो इससे जुड़ी एक कहानी है, सब सुनना चाहते हो आप? You want to hear? Yes. Nice story. है ना? तो क्या होता है ना, एक प्रोफेसर होता है. हाँ, अब वो प्रोफेसर नदी के पास होता है और उसको नदी पार करनी होती है. तो नदी पार करने के लिए सामने ही एक बोटमैन होता है. एंड सो ही आस्क्स द बोटमैन दैट, बोटमैन कैन यू टेक मी ऑफ द शोर, उस पार ले जाओगे क्या मुझे? तो बोटमैन बोलता है हाँ बिल्कुल, मेरा तो काम ही यही है, बिल्कुल ले चलेंगे आपको. फिर वहां तक जाने के लिए वो फिर नाव में सवार हो जाते हैं एंड धीरे धीरे फिर चल पड़ते हैं. तो आगे ऐसा होता है कि प्रोफेसर थोड़ी दूरी पे जाते हैं. हाँ, और फिर वहां से पूछते हैं प्रोफेसर की, प्रोफेसर डू यू नो समथिंग अबाउट स्टॉक मार्केट? बोटमैन से पूछता है प्रोफेसर, तुम्हें कुछ स्टॉक मार्केट के बारे में पता है क्या? तो बोटमैन बोलता है नहीं, मुझे तो कुछ नहीं पता, मुझे क्या पता, मैं सीधा साधा आदमी हूं. और फिर प्रोफेसर बोलता है अच्छा, तुम्हें इतना भी नहीं पता,
तो ऐसे तो तुम्हारा 25% जीवन वेस्ट है, वो सुन लेता है। फिर थोड़ा सा और आगे जाते हैं, प्रोफेसर पूछता है भाई तुम्हें कुछ स्टैटिस्टिक्स और मैथ्स के बारे में पता है क्या, जितना पैसा कमाते हो कहाँ लगाना है, कितना आया है ना, मुनाफा कितना हुआ, पता होना चाहिए तुम्हें। तो बोटमैन बोलता है नहीं भाई मैं तो पढ़ा लिखा नहीं, मुझे तो नहीं आता ये सब। तो बोलता है अच्छा फिर तो तुम्हारा 50% जीवन वेस्ट है, नौके वाले को बोलता है। फिर थोड़ा और आगे जाते हैं, तब प्रोफेसर पूछता है कि बोटमैन डू यू नो एनीथिंग अबाउट फिजिक्स, फिजिक्स का ज्ञान है तुम्हें? नहीं साहब मुझे तो कुछ नहीं पता। बोलता है अच्छा इसका मतलब तुम्हारा 75% जीवन वेस्ट है। हाँ और थोड़ा आगे और चलते हैं, तब तक नाव जो है समुद्र के बीच में आ जाती है। तो अब बोटमैन एक प्रोफेसर से सवाल पूछता है, क्या बोलता है प्रोफेसर प्रोफेसर? बोलता हाँ पूछो। तो बोलता है अरे तुम्हें स्विमिंग करनी आती है क्या? प्रोफेसर बोलता है नहीं मुझे तो नहीं आती, मुझे क्या करना है सीख के। तो बोटमैन बोलता है कि लुक वी द This boat has a hole and this boat can sink anytime now. Huh? And if you don't know swimming, your whole life is a waste. क्या तुम्हारा पूरा जीवन जो है एक waste है, व्यर्थ हो गया तुम्हारा जीवन अगर तुम्हें इस वक्त पे तैरना नहीं आता तो। कुछ क्लिक किया आपको इस कहानी से? कहीं ना कहीं हमारा जीवन भी ऐसे ही रहा है, यू नो व्हाट बेटर देन न्यू पीपल टू थिंक। आई मीन आप लोग इतना एक्सपीरियंस्ड है, जीवन आपने देखा है, कहीं ना कहीं आपने सक्सेसेस फेलियर्स अच्छा समय बुरा समय हाँ सब देखा, अच्छा काफी कुछ अचीव किया है अपने लाइफ में। यस एक्सेलेंस में कितने कला सीखी, म्यूजिक सीखा, डांस सीखा, पेंटिंग सीखा कुछ लोगों ने, गार्डनिंग सीखी आपने, सब कुछ सीख लिया। बट अगर जीवन जीने की कला नहीं सीखी ना कहीं जीवन भी ऐसे व्यर्थ रह जाता है। Do you agree with me? How many of you agree with me? Isn't it? ये देखिए एकदम जीवन का ऐसा सच है कि कहीं ना कहीं हर एक चीज हर एक टैलेंट हमने सीख लिया बट जीवन जीना एक यू नो एक वो स्किल नहीं आया। So, and it is never too late to learn that, isn't it? Yes, ab unmute ho gaye. Ha, sorry, I think koi technical glitch tha. Badhiya, to kahan the hum? Hai na, hum baat kar rahe the ki humne kitni kalaye sikhi life mein, but kahin na kahin apna man manage karna nahi sikha. Aapne suna hai, humne kitni baar apne bachchon ko aur chote jitne hum bachche milte hain, sabko hum bolte hain ki gussa mat karo. अरे तुम्हें कितना गुस्सा आ रहा है, ऐसे गुस्सा नहीं करते बेटा। बट कहीं ना कहीं किसी ने उनको ये नहीं सिखाया कि गुस्सा कैसे नहीं करना है, जेलेसी अगर आ रही है तो उसको कैसे काबू में करनी है। आर यू गेटिंग मी? हाँ, तो ये स्कूल ना ही कॉलेज में कहीं किसी डिग्री में नहीं सिखाया जाता कि अपने मन को कैसे मैनेज करना है। आपको पता है मैं यही सेम आर्ट ऑफ लिविंग का कोर्स सिखा रही थी एक बैंक के सारी वीपीस के लिए, वाइस प्रेसिडेंट्स के लिए, और एक तब वहां पे एक लेडी आई थी और जब कोर्स खत्म हुआ उन्होंने मुझसे शेयर किया कि कितने ऐसे 6 महीने थे उनके लिए बहुत टॉर्चरस थे। हाँ, शी हैड अ वेरी बिटर डिवोर्स एंड यू नो शी एंड हर हस्बैंड गॉट सेपरेटेड। तो उसके बाद जब पूरा ये प्रोसेस खत्म हुआ डिवोर्स का, तब उन्होंने सोचा कि अरे यार बहुत हो गया, बहुत थक गए हम, अब जाते हैं किसी आइलैंड पे, हाँ, और बहुत अच्छी एक डेस्टिनेशन पे जाएंगे, वहां पे थोड़ा रिलैक्स करूंगी तो मुझे अच्छा लगेगा, आई विल बी एबल टू कम आउट ऑफ इट। फिर उन्होंने ये चीज शेयर की, उनकी टिकट्स बुक हो गई थी, वो आइलैंड पे पहुंच भी गई थी। उसके बाद जब वो पहुंची यू नो उस समुद्र के पास वो बैठी, परफेक्ट सा कोकोनट वाटर लिया, सामने एक ब्यूटीफुल सा सनसेट था, बट जैसे ही वो लेके वो हाथ में वो बैठी और एंजॉय करने के प्रोसेस में आई, यू नो इवन दैट वेकेशन टुक अ टॉल। हाँ, उस वक्त ही वो सारे इमोशंस, वो सारे मेमोरीज,
जो अनप्लेजेंट रह चुके हैं उनके लिए वो सब उनके मन में आने लगे। हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। हाँ, जितना भी हम सोच ले, हम पाठ कर लेते हैं कई बारी, या आपने देखा होगा कि हम भगवान का नाम ले लेते हैं, बट उस वो करने के बाद भी फिर से मन में ऐसे ख्याल आने लगते हैं। हाँ, हम चाहते हैं हम खुश रहे, पर कहीं ना कहीं वो संभव नहीं हो पाता। कितने लोगों के साथ होता है ऐसा? होता है ना, कहीं ना कहीं आप संकल्प लेते हो कि मैं खुश रहूंगी, या ठीक है अपना किया है हमने जितना कर सकते थे, बट वो हो नहीं पाता। विचार इतने आने लगते हैं, या इमोशंस टेक ओवर अस समटाइम्स, इजंट इट? तो पता है उस लेडी ने मुझसे क्या शेयर किया? शी सेड कि उस मोमेंट के बाद मैंने ये डिसाइड किया कि मैं अपने इमोशंस और अपने विचारों से बहुत बड़ी हूं, अब मुझे उसके उसको काबू में करना पड़ेगा, ना कि मेरा मन मुझे काबू में कर ले। इजंट दैट ब्यूटिफुल? और अच्छा, अब ये तो है, ठीक है अब करना है हमें, बट कैसे करना है? एनी आइडिया इस चीज को कैसे हम इम्प्लीमेंट कर सकते? क्या है हमारे अंदर ही एक चीज चल रही है कंटिन्यूसली, उस चीज को हम यूज करके वी कैन यू नो मेक द बेस्ट ऑफ इट। एनी आइडिया? 24 घंटे चल रहे, हमारे साथ रहती है। पता है क्या है वो? वो है हमारी श्वास। या वंदना मल्होत्रा जी ने बिल्कुल सही बोला, ब्रीदिंग इज यू नो सो इम्पोर्टेंट। और अभी आपने देखा होगा कोविड के समय पे ये चीज मैक्सिमम लोगों तक पहुंची कि किस तरीके से लेटना चाहिए, हमें प्राणायाम करना चाहिए, हमें श्वास गहरी लेनी चाहिए। हम उस टाइम ये नहीं डिस्कस कर रहे थे कि अरे तुम्हारे पास कितनी गाड़ियां हैं या कितने ब्रांडेड क्लोथ्स हैं। एवरीवन वाज टॉकिंग अबाउट व्हाट दैट, अच्छा आर यू ब्रीदिंग राइट, तुम श्वास सही ले रहे हो क्या? आपने देखा था ये चीज, ये बात हो रही थी हर जगह। डू यू अग्री विथ मी? सो कहते हैं ना, जब श्वास नहीं है तो ये शरीर का भी कोई वैल्यू नहीं है ना, प्राण शक्ति है जो हमें चला रही है। Do you agree? Yes? नहीं तो एक दिन फिर हमें ये शरीर रह जाता है और फिर कोई हमें ले जाता है। So, आपको पता है इस श्वास की एक खूबसूरत बात क्या है कि एक हर एक इमोशन से ये चेंज होता है। अच्छा मैं आपसे पूछती हूँ कि जब हम बहुत खुश होते हैं तब हमारी श्वास कैसी होती है? हाउ इज आवर ब्रेथ वेन वी आर हैप्पी? चैट पे डाल सकते हैं आप। करेक्ट करेक्ट, फास्ट, यस। एंड देन जब हम दुखी होते हैं तब हमारी ब्रेथ कैसे होती है? व्हेन वी आर सैड हाउ इज द ब्रेथ? देखा आपने हॉस्पिटल में लोग रहते तो धीरे धीरे स्लो ब्रीदिंग होती है। हाँ, गुस्सा होते हैं तब हमारे श्वास का तापमान, हमारा वो जो जिस तरीके से हम ब्रीथ करते हैं बहुत डिफरेंट होता है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे श्वास और हमारे इमोशंस में एक लिंक है कि नहीं? आपने देखिए वो पतंग, पतंग जब हम उड़ाते हैं तब हम पतंग को कैसे उड़ाते हैं? उसके मांझे से, है ना, जैसे जैसे उसका मांझा जाता है उतनी दूर उसको पतंग उड़ सकती है ना। हमारा मन और हमारी श्वास ये पतंग और मांझे जैसा ही है ना। अपनी श्वास को हैंडल करना सीख लिया तो आप अपने मन को भी काबू में कर सकते हो। ये बहुत ही सुंदर चीज है ना। और अगर मैं आपसे पूछूं कि दिन में आप कितना खाना खाते हो, एक एवरेज इंसान, मतलब पंजाबी डाइट नहीं, हाँ नॉर्मल इंसान कितना खाना खाता होगा, कितना केजी पर डे? बताइए ना, 2 kg कितना, या 3, 3.5 एवरेज लगा लेते हैं, है ना, 3.5 एवरेज हम लोग खाना खाते हैं। और कितना लीटर पानी पीते हैं दिन में?
तीन से चार लीटर है ना। हाँ, और आपको पता है दिन, एक दिन में कितना एवरेज हम ब्रीथ करते होंगे इन इन लीटर्स, अगर बताना हो कोई भी आइडिया दे दीजिए। 10 लीटर। और कोई गेसेस? अच्छा, पक्का जीएसटी नहीं लगाएंगे आपके एक गेस पे? कुछ भी बता दीजिए, कोई रैंडम तुक्का भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, 100 लीटर्स। आपको पता है हम दिन में 10,000 लीटर श्वास लेते हैं, 10,000 लीटर्स। कैन यू बीट दैट? मुझे याद है जब कोविड का सेकेंड वेव था, तब मेरे फादर इन लॉ हॉस्पिटल में थे, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में थे थैंकफुली, तो हमेशा ये चिंता लगी रहती थी कि अरे सिलेंडर खत्म ना हो जाए, क्योंकि उस टाइम ये जो ब्रेथ है, हम जो श्वास ले रहे वो भी सोने के दाम पे बेची जा रही थी। और देखो ना, आप सब, हम सब इतने लकी है कि आज फ्री में ही श्वास ले पा रहे हैं। यू आर ब्रीदिंग फॉर फ्री ऑफ कॉस्ट, गॉड हैज गिवन अस सो मच। बस अब बारी क्या है उसको ढंग से यूज करने की। यस, मेक सेंस? नो, अच्छा है ये। हाँ, तो देखो मैं सिर्फ यहाँ लेक्चर देके नहीं जाने वाली हूँ, हम सब कुछ प्रैक्टिस करने वाले हैं। आर यू रेडी फॉर इट? शुड वी डू इट? हाँ, एक टेक्निक है, ब्रीदिंग टेक्निक, एंड जो आप आज भी एंड रोज अपने घर पे आप प्रैक्टिस कर सकते हो, एंड यू नो इट्स एन एनर्जी बूस्टर। सो लेट्स लर्न इट, है ना, सीखते हैं। आराम से अपनी जगह पर बैठ जाए, चेयर ले ले, सोफा जैसे भी, और कमर अपनी सीधी रखेंगे, ठीक है? तो मैं अभी आपको दिखा देती हूँ, आई एम श्योर कुछ लोगों ने सीखा होगा भस्त्रिका प्राणायाम कैसे करते हैं। पता है किसी को भस्त्रिका प्राणायाम कैसे करते हैं? अरे वाह, कुछ लोगों को पता है, बहुत सुंदर। तो आप मुझे देख लीजिए एक बार, है ना, और फिर हम सब साथ में करने वाले। तो आप अभी स्टार्ट करने के लिए पोस्चर क्या है हमारा? ढीली मुट्ठी कंधों के आगे है ना, लूज फिस्ट इन फ्रंट ऑफ द शोल्डर्स, इधर नहीं यहाँ पे, और कंधों को ढीले आराम से छोड़ने। अच्छा, जब हाथ ऊपर जाते हैं तब मुट्ठी खुल जाती है, हाथ सीधे जाएंगे, और जब नीचे जाएंगे तो मुट्ठी अपने आप बंद हो जाएगी, लूज छोड़ देंगे नीचे। अब इसके साथ श्वास को ऐड करते हैं, लेट्स ऐड ब्रेथ टू दिस। सो कैसे करना है? जब हाथ ऊपर जाएंगे तो ब्रीद इन करेंगे नॉस्ट्रिल से, नाक से ब्रीद इन किया, जब हाथ नीचे छोड़ा तो फोर्सफुली एक्सहेल करेंगे नाक से। तो एक बार मैं करती हूं और आप मुझे देख लीजिए, फिर साथ में करते हैं। सो आंखें बंद करेंगे, दो नॉर्मल डीप ब्रेथ्स इन एंड आउट, और फिर मैं स्टार्ट करूं। टेकिंग अ नॉर्मल डीप ब्रेथ इन, ब्रीदिंग आउट। नाउ फॉर भस्त्रिका, ब्रीद इन, वन, इन, टू। तो ब्रीदिंग करते हुए और विश्राम करेंगे, तो खुली हथेलियां घुटनों पर आकाश की ओर खुली हुई, कोई मुद्रा नहीं बनाएंगे। तो इसका की है कि फोर्सफुली एक्सहेल करेंगे। तो यदि आपको हाई बीपी का प्रॉब्लम है या हार्ट इश्यू है तो बहुत आराम से कीजिए, जल्दी करने की आवश्यकता नहीं है ना? तो फोर्सफुली यहाँ पे आपका हो सकता है नेजल पैसेज भी थोड़ा क्लियर हो, अच्छा है, एंड इसको हम ऐसे ही रखेंगे। यस, सो क्लियर है सबको क्या? या फिर अगर आपको कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए, हाँ, करके देखते, फिर देखना कैसा एकदम एनर्जी आपका बूस्ट हो जाएगा। हाँ, करें स्टार्ट, या फिर किसी को कुछ पूछना है? ठीक, तो आराम से बैठ जाए, चाहे तो चश्मा उतार भी सकते हैं और आंखें बंद कर ले। लेट्स क्लोज अवर आईज, 10 times करेंगे हम 3 rounds, और गेट रेडी विद द पोस्चर फॉर भस्त्रिका, ढीली मुट्ठी कंधों के आगे, टेक अ नॉर्मल डीप ब्रेथ इन
एंड ब्रीद आउट अनदर नॉर्मल डीप ब्रेथ इन एंड लेट गो फॉर भस्त्रिका ब्रीद इन वन इन टू इन थ्री इन फोर इन फाइव इन सिक्स इन सेवन इन एट इन नाइन इन टेन एंड रिलैक्स हथेलियों को घुटनों पर रख दें आकाश की ओर खुली हुई शरीर में जो भी संवेदनाएं हो उनके प्रति सजग हो जाए Now let's get ready for the second round of Bhastrika Pranayam. एक बार फिर से ढीली मुट्ठी कंधों के आगे कंधे ढीले छोड़ दें और एक साधारण श्वास भरें और जाने दें. Another deep breath in. And let go completely in five, in six, in seven, in eight, in nine, in ten, and relax. Shram kare. Become aware of the flow of the energy inside the body. Now let's get ready for the third and final round of Bhastrika. Take a normal deep breath in and breathe out. Bhastrika pranayam ke liye dhili mutthi kandho ke aage aur ek aur gehri shwas bhare aur ise bhi jaane de. For Bhastrika, breathe in one, in two, in three, in four, in five, in six, in seven, in eight, in nine, in ten. Relax. हथेलियों को खुला छोड़ दे आसमान की ओर और अब आंखें बंद ही रखेंगे. एक छोटा सा ध्यान करेंगे हम. आंखें बंद रखें, हथेलियों को खुला छोड़ दे एंड जस्ट रिलैक्स योरसेल्फ. आराम से बैठ जा, चाहे तो बैक सपोर्ट ले ले. सिट इजली एंड कंफर्टेबली. बिकम अवेयर ऑफ योर बॉडी. अपने शरीर के प्रति सजग हो जाए. यह शरीर प्रकृति का एक बहुत अनूठा देन है. इट्स अ ब्यूटिफुल गिफ्ट फ्रॉम द नेचर. Respect and honor your body. Become grateful that it has served you since so many years. इतने साल हो गए हमारा शरीर हमारा साथ देता रहा है. शरीर के अलग अंगों पर ध्यान लेके जाएंगे.
स्लोली बिकम अवेयर ऑफ योर फीट, अपने पैरों के प्रति सजग हो जाएं, केवल अपना ध्यान ले जाएंगे, बिकम अवेयर ऑफ योर लेग्स, काफ्स, घुटनों के प्रति सजग हो जाए. जस्ट टेक योर अटेंशन, हल्का सा अटेंशन देके लेट गो, रिलैक्स. Become aware of your hips. Become aware of your thighs. अपना ध्यान अपने थाइस की ओर ले जाएं, जंघाओं की तरफ. जननेन्द्रिया, पेट और नाभि का हिस्सा. टेक योर अटेंशन टू द स्टमक एंड द नेवल रीजन. बिकम अवेयर ऑफ योर चेस्ट रीजन, छाती की ओर ध्यान ले जाए. शोल्डर्स, take your attention to both your hands. Take your attention to the throat region. Become aware of your face. Relax your forehead, eyes, cheeks, lips. Relax your whole face. Take your attention to the top of your head.
अपना ध्यान फिर की चोटी पर ले जाएं। Take a deep breath in and let go with a smile. Every incoming breath energizes the body, and every outgoing breath relaxes the body. हर आती श्वास शरीर में ऊर्जा प्रदान कर रही है और हर जाती श्वास शरीर को विश्राम दे रही है। Become aware of your environment. अपने वातावरण के प्रति सजग हो जाए। बैकग्राउंड में जो भी आवाजें आ रही हो, पंखे की आवाज, कूलर की आवाज, किसी के बोलने की आवाज, सबके प्रति सजग हो जाए और उन्हें स्वीकार कर ले। एक्सेप्ट ऑल द नॉइजेस अराउंड यू। Now you are in harmony with your surroundings. एक गहरी श्वास भरे और पूरी तरह खाली कर दे। Just let go. Relax with every outgoing breath. धीरे धीरे अपने मन में जो भी विचार आ रहे हो उनके प्रति सजग हो जाए। बिकम अवेयर ऑफ ऑल द थॉट्स कमिंग टू योर माइंड। चाहे अच्छे विचार हो चाहे बुरे विचार हो, उन सबको गले लगा। Don't fight with any thought. Now you are in total harmony with all your thoughts. Take a deep breath in and
breathe out with a smile. एक और गहरी श्वास भरे, नाक से श्वास ले और छोड़ते छोड़ते मुंह से छोड़ेंगे, मुंह खोल के। मन में चल रही भावनाओं के प्रति सजग हो जाए, If there are any emotions, become aware. सारी भावनाओं के प्रति सजग होते होते उन्हें भी स्वीकार कर ले। Take another deep breath in and let go. Loka samasta sukhino bhavantu. शांति। Slowly and gradually become aware of your body and surroundings. धीरे धीरे शरीर और वातावरण के प्रति सजग हो जाए। और जब भी आपका मन करे ना समय लेते हुए धीरे से आंखें खोल सकते हैं। टेकिंग योर टाइम यू विल जेंटली ओपन योर आईज। कैसे सब? वाज इट गुड? Yes, अच्छा रहा। कितने लोगों का भी अपना मन थोड़ा सेटल्ड शांत लग रहा है, एकदम कुछ बोलने का मन नहीं कर रहा जैसे, है ना? आप सोचो अभी कितना हमने बस 15-20 मिनट ध्यान किया और कितना एकदम मन सडनली विचार बंद हो गए, है ना? तो ये है जीवन में, जब अपना मन शांत रहता है तो सब धीरे धीरे बैठने लगता है ना? एंड आप सभी लोग जरूर से YouTube, आजकल स्मार्टफोन सबके पास रहते ही है, आप लोग साथ इकट्ठे बैठ के भी मेडिटेशंस रोज कर सकते हैं। चाहे तो YouTube पे गुरुदेव श्री श्री रविशंकर जी के मेडिटेशंस हिंदी इंग्लिश में है,
20 मिनट्स लगा के अपना जरूर करें, और 23rd से इनफैक्ट हम लोग एक आर्ट ऑफ लिविंग का हम लोग प्रोग्राम यू नो खुद कंडक्ट करने वाले हैं, मैं और मेरे हस्बैंड, एंड सुबह शाम 2.5 घंटे का रहता है, कोई भी एक बैच चूज कर सकते हैं आप। तो आपने सुदर्शन क्रिया सुना होगा, है ना, और काफी मिलियंस ऑफ लोगों ने 156 देशों में इस चीज का अनुभव पाया है और बहुत लाभ मिला है सबको। फिजिकल एलिमेंट्स तो एक बात है, बट एट अ मेंटल लेवल बहुत सुंदर इम्पैक्ट इसका होता है, और मैं वाउच कर सकती हूँ क्योंकि मैं खुद 14 साल से कर रही हूँ, और हर एक दिन अपना एक भरपूर एनर्जी देके जाता है। तो आई वुड एनकरेज ऑल ऑफ यू, इफ यू कैन कम इन द प्रोग्राम, आप आना चाहें आप जरूर आ सकते हैं, और रजिस्ट्रेशन लिंक वगैरह हम रिक्वेस्ट करेंगे टीम को कि आपको सेंड जरूर कर दे, और आप प्लीज आप लोग आएंगे हमें बहुत अच्छा लगेगा। सो दैट इज व्हाट नो प्राणायाम और मेडिटेशन आप डेली के लेवल पे आप जरूर करें, है ना। अपना डाइट तो अच्छा होना जरूरी है कोविड में, बट देन इट इज वेरी इम्पोर्टेंट दैट वी डू प्राणायाम, सुदर्शन क्रिया एंड मेडिटेशन, और ज्यादा समय नहीं लगता, सिर्फ 25-30 मिनट, दैट्स इट, लिटिल बिट ऑफ टाइम दैट वी इन्वेस्ट, और ये बेस्ट टाइम है अपने साथ रहने का, है ना। अब आपने जीवन में जो भी करना था आपने संपूर्ण रूप से अपने बच्चों के लिए, पूरे परिवार के लिए आपने कर दिया, अब बारी है क्या सिर्फ अपने साथ रहने की, खुद को जानने की। Do you agree? Yes, good idea, करना चाहिए ये, है ना। देखो आप सबसे तो मैं कई, मुझे तो लगता है काफी उम्र का फासला है, बट देन जितना मुझे आज आता था आई थॉट आई विल शेयर विथ यू, मजा आया आप सबको, अच्छा लगा। यस Yes. तो अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं आप जरूर अभी चैट पे डाल सकते हैं, हमारे पास कुछ समय है, आप शेयर करना चाहते हैं अपना एक्सपीरियंस, आपको मेडिटेशन के बाद कैसा लग रहा है, आप शेयर कर सकते हैं चैट पे, या फिर आपको पास कुछ क्वेश्चन है आप जरूर पूछ सकते हैं, हमारे पास कुछ समय है अभी। सब जिनेन्द्र जी, प्रवेश कक्कड़ जी, आशा कपूर जी, किरण आंटी, सविता जी, सो नाइस, एंड वी हैव प्रकाश चंद्र जी, प्रवीणा जी, सुदर्शन क्रिया हम लोग एक प्रोग्राम में सिखाते हैं, ये एक टेक्निक है जो किसी के टीचर के गाइडेंस के अंडर की जाती है, सो आई विल रिक्वेस्ट संजना जी टू पोस्ट इट, एंड आप फिर देख सकते हैं। प्रियंका जी, यू कैन शेयर विद मी एंड थ्रू योर देयर ईआरएमस दे विल गेट द कंप्लीट मैसेज। या श्योर श्योर श्योर। सविता जी बोल रहे करते हैं, ओके। जिनेंद्र जी बोल रहे गुरु का कोई भजन। अरे मैं सुनाने लगूंगी तो फिर आप लोग बोलोगे अरे हम जा रहे सेशन में, बाय। जो बचे कुछ मिनट है उसमें तो नहीं, आई एम श्योर आप लोग ज्यादा बहुत अच्छा आप लोग करते होंगे फॉलो अप वंस इन अ वीक इन ग्रुप। हाँ बिल्कुल, बस एनीबडी एल्स, बाकी भी कुछ आई थिंक क्वेश्चंस आ रहे, कैन वी डू दिस क्रिया डेली? हाँ बिल्कुल, सुदर्शन क्रिया आप सीख के कर सकते हैं। हाँ वेरी नाइस सविता जी, एडवांस कोर्स 2 बार किया है, कुछ लोगों ने आई एम श्योर एक्सपीरियंस किया होगा, आप चाहे तो रिपीट करने भी आ सकते हैं, इट बी वेरी गुड, इट्स ऑलवेज अ गुड थिंग। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लवली। सो इतने हम थे 1-2 मिनट, और किसी को कुछ शेयर करना है, कुछ पूछना है, वी आर हियर फॉर यू, तो कुछ तो है यू नो। हाँ आई हैव आल्सो डन, ओके, यू नो सम पॉइंट्स आई रियली वांट टू शेयर विद एवरीबॉडी। पहला तो क्या हमें एक रिजॉल्व देखो रखना पड़ेगा कि किसी भी कॉस्ट पे ना हमें खुश रहना है,
कैन यू ऑल डू दिस, है ना, ये एक संकल्प बना सकते हैं क्या हम सब कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं खुश रहूंगा या खुश रहूंगी। और मुझे ऐसा लगता है कि बड़ों को केवल मान सम्मान ही चाहिए होता है ना। कितना एक वो है कि बच्चों की तरफ से कई बारी भूल होती है या कुछ कह जाते हैं कई बारी तो मन पे असर कर जाता है या समवेयर, बिकॉज आई हैव पेरेंट्स एंड इन-लॉज की तरफ से मुझे ऐसा यही लगता है कि कई बारी छोटी सी छोटी बात कई बारी हर्ट कर जाती है। बट यू नो हैविंग सेड दैट, कोई भी ऐसी चीज मुझे ऐसा लगता है कि एक पॉइंट तक ठीक है, एक लेवल तक, बट देन आफ्टर दैट आपके मन में एक ऐसा संकल्प होना चाहिए कि चाहे कुछ भी हो हम मस्त रहने वाले, बंद करना चाहिए ना ये। हाँ, नहीं तो देखो जिंदगी में क्या, वहां पे तो हम कंट्रोल भी नहीं कर सकते बाकी लोगों को, क्या वो सोचते हैं, क्या वो करना चाहते हैं। और आप लोग सब ऐसी एक एक कड़ी है, आप लोग आसपास में पूरा शांत एक स्वभाव, एक पूरा वातावरण बना सकते हो। यू ऑल आर पिलर्स ऑफ सोसाइटी। सो बहुत ऐसे लोग हैं जो आपको लुकअप करते हैं। सो मुझे ऐसा लगता है कि आप सबकी एक जिम्मेवारी बनती है कि आप सब एक दूसरे को एक अपलिफ्ट करते जाए, क्योंकि यहाँ पे इतना सुंदर संघ है ना। बोलते हैं संघ है शक्ति कलि युगे। आजकल अगर कुछ अचीव करना है तो वो कैसे अचीव हो सकती है, संघ की शक्ति से। तो देखिए ना, हम सब यहाँ पे कितने 50+ हम लोग ज्वाइन किए थे और एक एक सब आप लोग पिलर है सब। या यू हैव सीन सो मच, अचीव सो मच, इजंट इट। तो अपना स्पिरिट्स को हाई बनाते हुए चाहे कितना भी कठिन समय आए, आई नो कोविड का ये ऐसा टाइम था जो थोड़ा सबको अफेक्ट किया है, बट देन वी कैन अपलिफ्ट द होल सोसाइटी टुगेदर, इजंट इट। तो मुझे तो बस आज यही शेयर करना था सबके साथ, और आई रियली होप दैट एवरीबडी एंजॉयड। Yes, you can keep leaving your comments. आप लोग सब चैट पे डालते रहिए, मैं आप पढ़ रही हूँ यहाँ पे आप सबके comments. And it was really lovely meeting all of you today. Priyanka, we just have two questions. I'll just read it out, and these two questions with these two questions, we'll just wrap up the session. Sure. The first question is from Swarna ji. How can we forget past? Past and some bad memories through breathing. Are there any breathing techniques so that you can just forget the past? If not past can be forgotten, at least stress and the tension can be relieved through it. बिल्कुल। In fact, आपको पता है योगा में बोला जाता है पतंजलि योग सूत्र, जो पतंजलि योग आठ लिंग है ना योगा के, तो पतंजलि महाराज ने ये बोला था उस टाइम पे, क्योंकि योगा एक सिर्फ कुछ आसनास नहीं है, साइंस भी है, मन को पढ़ने की साइंस। तो उन्होंने ये बोला था कि ना सिर्फ जो पहले हुआ उसको हटाया जा सकता है, बट अगर कोई कष्ट कोई दुख फ्यूचर में आने वाला है उसको भी काटा जा सकता है। पता है आपको, इतना अमेजिंग है हमारे देश का कल्चर ही इतना अमेजिंग है। तो डेफिनेटली प्राणायाम, योगा, कुछ आसनास जितना आपका बॉडी अलाउ करता है, सुदर्शन क्रिया बहुत बहुत इफेक्टिव है। तो आप आइए सीखिए, है ना, और अगर टाइम मिलता है 20 मिनट अपना, जैसे हमने आज ध्यान किया, भस्त्रिका प्राणायाम सीखा, और भी कुछ प्राणायाम हम लोग कोर्सेज में सिखाते हैं। आई वुड एंकरेज ऑल ऑफ यू टू लर्न इट, एंड आई एम श्योर काफी लोगों को आता भी होगा, आप लोग करते होंगे योगा नियमित रूप से, रोज कीजिए समय निकाल के, बिकॉज आजकल बहुत जरूरी है अपने बॉडी माइंड स्पिरिट को एलिवेटेड रखना। सो डेफिनेटली दिस इज द ओनली आंसर। पास्ट के कुछ ऐसे मेमोरीज हैं तो मेडिटेशन से सारा कुछ, जैसे होता है ना झाड़ू पोछा हम लगाते हैं घर पे, और फिर एक दिन आता है, ऐसा आता है कि पूरा ड्राई क्लीनिंग होता है, वैक्यूम क्लीनिंग होती है, डीप क्लीनिंग होती है। तो ये ध्यान प्राणायाम यही है, मन की सफाई करना, मन साफ करना, क्योंकि भूल जाते हैं कई बार। थैंक्स प्रियंका, एंड विद दिस आई जस्ट टेक द लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम पुरी सर। इट सेज व्हाई ब्रीद आउट फ्रॉम नोज माउथ विद साउंड और विदाउट साउंड, स्लो फास्ट एटसेट्रा। आई थिंक आई कुडंट गेट द क्वेश्चन, इफ यू कुड अंडरस्टैंड इट।
हाँ पुरी जी, ये सब टेक्निक्स है, जैसे भी गाइडेड मेडिटेशंस में हो, खुद से ऑफ कोर्स हम नहीं कर सकते, बट जैसे जैसे गाइडेड में जो भी इंस्ट्रक्शन आता है हम उसको फॉलो करते हैं। बहुत ज्यादा दिमाग लगाने का नहीं है इसमें, जस्ट सिंपल ब्रीदिंग एंड ब्रीदिंग आउट। So, thank you, Priyanka. With this, we come to the end of the show थैंक यू सो today. मच, इट वॉज अ प्लेजर मीटिंग ऑल ऑफ यू, एंड थैंक यू फॉर कमिंग एंड कॉलिंग मी ओवर संजना। आप सबका Yeah. बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, थैंक्स। So, Priyanka, I would literally like to, send my heartfelt regards. It was fabulous show, and especially the way you did the whole meditation. I was doing it, and there was some kind of you feel some kind of energy getting back into your body. Your whole all stresses, all your all the stress of your days are just carried away in certain manner. You feel very relaxed. In fact, I don't want to speak so much right now. And just like you know, I just want to be like shant se baithe rehte hain bas. So it was really a great show by you. And it was like somewhere down the line, you took us through the whole mindfulness journey, and it was kind of a self-reflection journey too. During the whole meditation session, it becomes a kind of self-reflective session also for us. So thank you, Priyanka. And thanks to Art of Living for bringing you to us. So thank you all the elders for joining us today. And with this, we part our ways for today. But tomorrow we have an 8 AM show. Then we, of course, we have a club session tomorrow. And then we'll meet you with the grand finale of the Elder Hour, that is 21st August tomorrow, with a very special show carved for you all for tomorrow. Thank you, everyone. Bye.